तो आज यहाँ पे स्नो अच्छी खासी गिरी है, तो ये गाड़ी से स्नो हटा रहे हैं और पास में चिल्ला रहे हैं इसको जाना है। ओहो ओ ये स्नो पटू। सो आई थिंक पाथ का ही पहला स्नो जो वो एटलीस्ट नीचे आके देख रहा है। ये कैसा लग रहा है? से पूरा वाइट हो जाता है। और लकीली आज धूप अच्छी निकली तो अच्छा लग रहा है ना। कंगे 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 ये क्या कर दिया पापा ने? ये क्या कर दिया? भागा भागा। अरे अरे हाँ पोज देती हूँ।